सभी का हार्दिक स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर। जो बरसात का मौसम है उसमें जो घास है वो इतनी जल्दी से हरी होती है जैसे कि और तेज़ी से बढ़ती है। और जो घास है वो गाय पशुओं के लिए फ़ायदेमंद होती है। बट बेमौसम बारिश में भी बहुत ज़्यादा मात्रा में बारिश होती है तो वहाँ पे घास इतनी तेज़ी से नहीं बढ़ती है और इतनी जल्दी हरी क्यों नहीं हो पाती है, क्योंकि बरसात का मौसम में जो बरसात है वो चालू होती है एक गर्मी के सीज़न के बाद, जिससे जो भूमि है वो गर्म होती है और गर्म होने के बाद सब सूखने के बाद ही अच्छी तरह जो मिट्टी है वो उपजाऊ होती है। और उसके बाद में जैसे ही बारिश होती है तो घास तथा बीजों का अंकुरण उस भूमि से जल्दी होता है और तेज़ी से बढ़ता है। वही घास यदि गाय खाती है तो गाय को बहुत ज़्यादा लाभकारी होती है। बट बेमौसम की बारिश ने इतनी घास निकलती है वो इतनी फ़ायदेमंद नहीं रहती है, क्योंकि उसमें उपजाऊपन जो है वो गर्मी से आता नहीं। इसीलिए बेमौसम की बारिश से जो घास निकलती है वो इतनी ज़्यादा फ़ायदेमंद गाय के लिए नहीं होती है। और जो बीजों का अंकुरण भी है वो जब बारिश के मौसम में होता है वैसा नहीं होता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस।